Myself, Ishwara Kapoor. I have done my bachelor's honors in chemistry from Ramjas College, Delhi University, and I have done my MSc from Punjab University campus itself. And right now I'm just preparing for the PhD examinations. So today we are discussing about the coordination chemistry. And first of all, this is an introductory class, so we have to introduce some topics so that you got familiar with the topics, so that we can further go and then start the topic nicely. So the topics which we have to cover in this class, that is, first of all, what is coordination compound? What is coordination compound? In short, we are regarded as, this is regarded as CC, and then we have coordination chemistry. And what are coordination compounds? What you have to, we have to study here only. And then the ligands and metal, the bonding between ligands and metals, this we have to cover. And then we have four theories through which we will cover about the ligands and metals. First of all, we will study about the Werner theory. And then we have started with the VBT, that is valence bond theory. Then we are starting with the MOT, and then we study LFT. So this is the brief introduction which we have to study in this chapter. And one is John Taylor distortion. This topic is really very important, because this topic is coming every year in NET exam or in JAM exam. So this topic we will cover in the next classes. And then we will study about the different phenomena of color and electronic spectra. And then we will, in the end, we will just conclude about the topic, that to what we have learned in the last class. So let's start with the topic. What is coordination compounds? Now, first of all, coordination compounds First of all, coordination compound. What do you mean by coordination compound? First of all, we have to see here only. First of all, हम यहाँ पे ये देखेंगे कि coordination compounds के बीच में जो हमारे पास एक bond बन रहा है, एक metal और ligand के बीच में एक bond बन रहा है, वो कैसा bond बनेगा? मतलब कि अगर हम यहाँ पे ये देखें कि एक metal और ligand के बीच में bond बन रहा है, क्या वो एक ionic bond है, क्या वो एक covalent bond है, या फिर कुछ और है? That we will study here. उससे पहले हम ये बताते हैं कि एक उसमें एक कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स में इट कंप्राइजेज ऑफ टू पार्ट्स. वन इज द मेटल पार्ट एंड अदर इज द लिगेंड पार्ट. फर्स्ट ऑफ ऑल द मेटल पार्ट, जो मेटल पार्ट उसके पास होता है, दैट इज आल्सो नोन एज लुइस एसिड. नाउ ऑल ऑफ यू वर थिंकिंग लाइक, what is Lewis acid? But Lewis acid is an acid. It is called acid because it can accept a pair of electrons. It accept pair of electrons from the ligands itself. Now, अब आपको ये तो पता चल गया कि ये accept कर रहा है electrons, acid, Lewis acid है, इसीलिए इसका नाम, इसको हम Lewis acid बोलेंगे. But what about this ligand part? अब हम लिगेंड पार्ट की अगर बात करेंगे, तो लिगेंड पार्ट एक ऐसा पार्ट है जिसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे. मतलब कि या तो एक लिगेंड जो होगा, या तो वो न्यूट्रल हो सकता है. लिगेंड पार्ट हमारे पास दो टाइप में हो सकता है, या तो लिगेंड पार्ट न्यूट्रल हो सकता है, या फिर लिगेंड पार्ट चार्ज हो सकता है. अब जो लिगेंड पार्ट न्यूट्रल है और चार्ज है, व्हाट इज द डिफरेंस, ये हम आगे पढ़ेंगे. एंड देन उसके बाद हम ये बात करते हैं कि लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे ही होंगे इसके पास. अगर इसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स नहीं होंगे, तो ये लिगेंड की तरह एक्ट कभी नहीं कर सकता है. अगर इसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, ये इसको डोनेट करेगा,
इसके वैलेंस ऑर्बिटल में, मतलब जो इसका एक ऑर्बिटल जो ये वेकेट करेगा उसमें ये इसका लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स डोनेट होंगे, और जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स डोनेट होंगे उससे क्या होगा कि ये जो लोन पेयर डोनेट होंगे उसके बाद इसका जो शेल है वो कंप्लीट हो जाएगा एंड इट विल फॉर्म अ बॉन्ड। अब हमने केमिकल बॉन्डिंग जब पढ़ी होगी तो हमने केमिकल बॉन्डिंग में क्या पढ़ा होगा कि हमारे पास तीन टाइप के बॉन्ड होंगे, मतलब हमारे पास एक होगा हमारे पास आयनिक बॉन्ड, एक होगा हमारे पास कोवलेंट बॉन्ड और एक होगा हमारे पास कोऑर्डिनेट बॉन्ड। अब हमारे पास बात करते हैं कि इन तीनों बॉन्ड में डिफरेंस क्या होता है। आयनिक बॉन्ड में क्या होता है कि इट इज़ अ काइंड ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन बिटवीन अ पॉजिटिवली चार्ज एंड अ नेगेटिवली चार्ज। मतलब क्या हुआ इस चीज़ का, अगर एक Na पॉजिटिव पड़ा है और एक Cl नेगेटिव पड़ा है, इन दोनों में जो अट्रैक्शन हो रही है, इस अट्रैक्शन की वजह से जो इसमें एक डेवलप हो रहा है बॉन्ड, दैट इज नोन एज आयनिक बॉन्ड, दैट इट विल डोनेट इलेक्ट्रॉन टू दिस एंड इट विल ऑल्सो कम्प्लीट इट्स ऑक्टेट एंड इट विल ऑल्सो कम्प्लीट इट्स ऑक्टेट। सो इट इज नोन एज एन आयनिक बॉन्ड। बट हमारे पास कोवलेंट और कोऑर्डिनेट बॉन्ड में एक कॉमन चीज होती है, दैट इज शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। अब जो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है वो भी दो टाइप की हो सकती है। यहाँ पे एक होता है हमारे पास कोवलेंट बॉन्ड और एक होता है हमारे पास कोऑर्डिनेट बॉन्ड। कोवलेंट बॉन्ड में हमारे पास क्या होता है कि इक्वल शेयरिंग होती है, कि अगर अब एक पर्सन है, सपोज एक मैं हूँ ए और एक और पर्सन है बी, हमें दोनों को कोई चीज़ खरीदनी है, हमें उसके लिए 10 रुपीज़ चाहिए और 10 रुपीज़ चाहिए उसके लिए हमारे पास, अब हमारे पास क्या है कि एक ए है उसके पास भी 5 रुपीज़ है और बी के पास भी 5 रुपीज़ है, लेकिन अब जो चीज़ है ना तो वो मैं खरीद सकती हूँ ना कोई, ना बी वाला पार्ट खरीद सकता है, उसके लिए हम क्या करेंगे कि हम ये दोनों कंबाइन होंगे पहले और ये कंबाइन होके क्या बनाएंगे 5+5 जो 10 जो यहाँ पे हम ये चीज़ खरीद सकेंगे। तो यहाँ पे हमने क्या किया कि अगर हमने बोला कि 5 रुपये मैंने दिए तो अगले वाले ने भी 5 रुपये दिए, दैट इज नोन एज इक्वल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। इन केस ऑफ कोवलेंट बॉन्ड इज इट कॉल्ड इक्वल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। नाउ अगर हम कोऑर्डिनेट बॉन्ड की तरफ जाएंगे, कोऑर्डिनेट बॉन्ड में क्या होता है, इक्वल शेयरिंग नहीं होती है। कोऑर्डिनेट बॉन्ड में इक्वल शेयरिंग नहीं होती है। इस केस में क्या होता है हमारे पास कि हमारे पास अगर मेरे पास अब हम दोनों को एक चीज़ लेनी है, अब खाली ए के पास ही 10 रुपीज़ है, बी के पास 0 है, तो हम यहाँ पे शेयरिंग करेंगे। अब शेयरिंग कैसे करेंगे हम वो देखेंगे। अगर यहाँ पे ए और बी एक बॉन्ड बनाएगा तो वो सारे इलेक्ट्रॉन्स या सारा का सारा इलेक्ट्रॉन जो देगा वो देगा बी, ए देगा बी को, तो यानी कि यहाँ पे क्या हो गया, इट इज़ अनइक्वल अमाउंट ऑफ शेयरिंग एंड दिस इज ऑल्सो नोन एज कोऑर्डिनेट बॉन्ड। अब हमारे पास जो कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री है वो सिर्फ कोऑर्डिनेट बॉन्ड पे डिपेंड करती है, और वो कोऑर्डिनेट बॉन्ड कैसे बनाया जाता है, सपोज एक हमारे पास लिगेंड है, यू मस्ट बी अवेयर ऑफ दैट अमोनिया वाटर, दिस इज द बेसिक लिगेंड्स वी हैव इन द केमिस्ट्री। नाउ यहाँ पे हमारे पास जो अमोनिया है और एक वाटर है, अब अमोनिया और वाटर में क्या है कि हमारे पास यहाँ पे हमें क्या दिख रहा है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स दिख रहे हैं। हमारे पास एक मेटल होता है जिसके ऊपर चार्ज होता है Mn पॉजिटिव, हम इसको मेटल को इससे डिनोट करेंगे। उसके बाद हम ये बोलेंगे कि क्या H2O क्या करेगा या अमोनिया क्या करेगा, अमोनिया अपना इलेक्ट्रॉन पेयर यानी कि NH3 में जो इसके पास इलेक्ट्रॉन्स होगा, ये दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन्स इसको डोनेट कर देगा। अगर हम यहाँ पे इसकी बात कर रहे हैं कि इसको डोनेशन देगा, तो डोनेशन में क्या फ़ायदा होगा, इस दोनों का क्या फ़ायदा होगा, इट विल फॉर्म अ बॉन्ड एंड ये जो बॉन्ड बनेगा ये हमें पता चलेगा कि ये कौन सा बॉन्ड होगा, ये होगा हमारे पास कोऑर्डिनेट बॉन्ड। अब आपने यहाँ पे केमिस्ट्री की बुक में ये बहुत देखा होगा, ठीक है। तो अब हमारे पास अगर हमें कोवलेंट बॉन्ड दिखाना है तो कोवलेंट बॉन्ड में हम कौन सा सिंबल दिखाते हैं, ए और बी, यानी एक इलेक्ट्रॉन इसने दिया, एक इलेक्ट्रॉन उसने दिया है। बट इन केस ऑफ दिस, ये दोनों इलेक्ट्रॉन सिर्फ अमोनिया ने दिए हैं मेटल को, इसीलिए इसका हम ये बोलेंगे कि इट इज़ फॉर्मिंग अ कोऑर्डिनेट बॉन्ड। नाउ अब हम आगे चलते हैं, अब हम चलते हैं, हम हमने देखा कि मेटल्स क्या क्या बन सकते हैं, उसके बाद हमारे पास
उसके बाद हमने अभी लिगेंड्स के बारे में और मेटल्स के बारे में और डिस्कस करेंगे। अभी हमने सिर्फ और सिर्फ ये देखा है कि लिगेंड्स और मेटल्स के बीच में हमारे पास जो बॉन्डिंग होती है दैट इज़ अ काइंड ऑफ अनइक्वल शेयरिंग एंड इट इज़ अ कोऑर्डिनेट बॉन्डिंग। नाउ अगर हम बात करें, अब हम डिस्कस करते हैं मेटल पार्ट को। सबसे पहले मेटल पार्ट को डिस्कस करते हैं। जनरली जो मेटल्स हमारे पास कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री में यूज होते हैं दैट इज़ ट्रांजिशन मेटल्स। ट्रांजिशन मेटल कौन होते हैं, अब हम क्या होते हैं, कैसे होते हैं, उनके साथ ट्रांजिशन एलिमेंट्स होते हैं और उसके साथ सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि ट्रांजिशन एलिमेंट्स की कहाँ पीरियोडिक टेबल में लाए करते हैं, क्या इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है और यही क्यों लिए गए। सबसे बड़ी बात है कि यही क्यों लिए गए हमारे पास इस कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री में यूज़ करने के लिए। सबसे पहले हम ट्रांजिशन एलिमेंट्स को अगर मैं डिस्कस करूँ तो ये 3D एलिमेंट्स होते हैं। 3D एलिमेंट्स का मीनिंग क्या है यहाँ पे कि इनके पास क्या है कि हमारे पास यहाँ पे ये है कि अगर हमारे पास यहाँ पे अगर हम पीरियोडिक टेबल को अच्छे से देखें तो हमारे पास यहाँ पे ये S होता है, यहाँ पे ये P होता है, अप्रॉक्सीमेटली S ब्लॉक है, ये हमारे पास P ब्लॉक है और यहाँ पे जो ये आपको बड़ी सी टेबल नीचे दिख रही होती है दैट इज़ D ब्लॉक एलिमेंट्स। अब जो ये D ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं इसी के अंदर जो यहाँ पे होते हैं 3D 4D और 5D। अब इसका मीनिंग क्या है कि जहाँ पे लास्ट इलेक्ट्रॉन, मतलब कि हमारे पास एक इलेक्ट्रॉन है अगर वो एंटर करेगा 3D में और अगर वो इलेक्ट्रॉन एंटर करेगा 4D में और 5D में, तीनों में इलेक्ट्रॉन एंटर कर सकता है, तो हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा कि अगर वो 3D में एंटर करेगा तो उसको बोलेंगे 3D इलेक्ट्रॉन्स, उसके बाद अगर वो 4D में जा रहा है तो उसको बोलेंगे 4D एलिमेंट्स और अगर 5D में जा रहा है तो उसको बोलेंगे हम 5D एलिमेंट्स। उसके बाद हम यहाँ पे जब बात करेंगे कि आगे आगे क्या हो सकता है उसके लिए हम बात करेंगे 3D एलिमेंट्स की। अब 3D एलिमेंट्स यहाँ पे कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री में ऑलमोस्ट 3 मतलब D एलिमेंट्स ही यूज़ करते हैं, मतलब कि या तो वो हो सकते हैं 3D के, या वो हो सकते हैं 4D के, या वो हो सकते हैं 5D के। अब अगर मैं यहाँ पे 3D सीरीज लिखूँ, फॉर एग्जाम्पल हमारे पास यहाँ पे 3D सीरीज है, यू मस्ट बी अवेयर ऑफ दैट। अब हम इसको याद करने का तरीका भी सीखेंगे कि हम इसको याद कैसे कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम बात करते हैं कि स्कैंडियम, टाइटेनियम, वेनेडियम, क्रोमियम, मैंगनीज, उसके बाद आयरन, कोबाल्ट, निकल, कॉपर और जिंक, अब इनमें से भी कुछ ऐसे कंपाउंड्स हैं जिनके हमें कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स बहुत ज़्यादा मिलते हैं और कुछ ऐसे कंपाउंड जिसके हमें कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स मिलते ही नहीं हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें तो इसका आपको बहुत कम मिलेंगे एग्जाम्पल्स बिकॉज इट हैव ओनली D1, मतलब अगर हम कॉन्फ़िगरेशन की बात करें तो यहाँ पे क्या हो जाता है कि यहाँ पे हो जाता है 4s2 3d1, उसके बाद s2 d2 d3 d4 d5 d6 और d7 और d8 d9 और d10। हालांकि ये जो एक्सेप्शनल केस है हम इसके बारे में बाद में डिस्कस करेंगे। उसके बाद जो हमारे पास ये सीरीज चल रही है, सबसे बड़ी बात है कि जो सीरीज चल रही है इसमें हमारे पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या हो रहे हैं, यहाँ पे इंक्रीज हो रहे हैं। अब यहाँ पे जितने भी मेटल्स बने, जहाँ पे ये ट्रांजिशन एलिमेंट जहाँ पे हमारे यूज होंगे मेटल के केस में, तो हम यहाँ पे ये वाली चीज़ें यूज करेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे कि इन एलिमेंट्स का हम क्या करेंगे, एलिमेंट्स के जो वैकेंट ऑर्बिटल्स पड़े होंगे, फॉर एग्जाम्पल अगर हम डी ऑर्बिटल देखें तो डी में क्या होता है, डी सबशेल में कितने ऑर्बिटल्स होते हैं, वी हैव 5 ऑर्बिटल्स। अब एक ऑर्बिटल में हम सबको पता है, हमने 12th में पढ़ा हुआ है कि एक ऑर्बिटल में हमारे पास 2 इलेक्ट्रॉन्स रह सकते हैं। सबसे पहले अगर मैंने D1 बोला है तो यानी कि इसके ये 4 ऑर्बिटल्स खाली पड़े हैं। अगर ये 4 ऑर्बिटल्स खाली पड़े हैं तो दैट मीन्स कि यहाँ पे जो अमोनिया है या वाटर है या हाइड्रोक्साइड है, ये सारे के सारे अपने इलेक्ट्रॉन्स यहाँ डोनेट कर पाएगा। अगर ये इलेक्ट्रॉन डोनेट कर पाएगा तो यहाँ पे एक हमारे पास कंडीशन पैदा हो जाती है जो दैट इज नोन एज द फॉर्मेशन ऑफ कोऑर्डिनेट बॉन्ड, मतलब कि हमारे पास यहाँ पे देने वाला भी है और लेने वाला भी है। लेकिन कोवेलेंट कंपाउंड्स में, मतलब अगर हम S और P में देखें, S बेसिकली बनाता है हमारे पास आयनिक कंपाउंड्स बिकॉज उसके पास अगर वो वहाँ से अपने या तो एक इलेक्ट्रॉन या 2 इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो इट विल फॉर्म द ऑक्टेट रूल। ऑक्टेट रूल केमिस्ट्री का बहुत बड़ा रूल है कि अगर ये ऑक्टेट रूल फॉलो कर लेता है, हम ये मानते हैं कि ये जो
कंपाउंड होगा या कुछ भी होगा, दैट इज दैट विल बी वेरी मच स्टेबल. बट अगर वो ऑक्टेट रूल को स्टेबल नहीं फॉलो कर पाता, दैट इज नोन एज कि वो स्टेबल नहीं है. ऐसे ही अगर हम डी ब्लॉक में चलें, तो डी ब्लॉक में अगर हम चलेंगे तो हम यहाँ पे बात कर सकते हैं डी ब्लॉक में, कि हम डी ब्लॉक में यहाँ पे होता है 18 इलेक्ट्रॉन रूल. और 18 इलेक्ट्रॉन रूल पे हर साल, चाहे कोई आईटी का एग्जाम हो, चाहे नीट का एग्जाम हो, चाहे कुछ भी हो, यहाँ पे एक ना एक क्वेश्चन, जैम का एग्जाम हो, एक क्वेश्चन पक्का आता ही आता है 18 इलेक्ट्रॉन रूल पे. वो भी हम सीखेंगे इलेक्ट्रॉन रूल कैसे आएगा. उसके बाद जब हम चलते हैं यहाँ पे ऑक्टेट रूल पे, ऑक्टेट रूल हमने ये बोला कि एस वाले फॉलो करेंगे बाय डोनेशन ऑफ वन और टू इलेक्ट्रॉन्स. बट यही बात अगर मैं यहाँ पे करूँ कि एक कोवलेंट कंपाउंड्स के लिए बात करूँ, कोवलेंट कंपाउंड्स में क्या होता है, देर इज टोटली शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. अब क्या होगा, शेयरिंग ये ज़्यादातर पी ब्लॉक वाले करते हैं, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. अब यहाँ पे डी ब्लॉक वालों के लिए क्या बचता है, डी ब्लॉक वालों के लिए हमारे पास बचता है कि ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड फॉर्म करेंगे. अगर ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड फॉर्म कर रहे हैं, दैट मीन्स कि यहाँ पे ये सारे के सारे जितने भी एलिमेंट्स यहाँ पे लिखे हुए हैं, दैट विल बी इन्वॉल्व इन द कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स. ये हमारे पास यहाँ पे ये इन्वॉल्व होंगे. हालांकि यही नहीं, दिस इज ओनली 3D, उसके बाद 4D और 5D आगे सीरीज आएगी, वो भी इन्वॉल्व होंगे. जस्ट बिकॉज इनके पास वैकेंट डी ऑर्बिटल अवेलेबल है. क्यों है ये, क्यों कर सकते हैं, बिकॉज ऑफ द वैकेंट डी ऑर्बिटल प्रेजेंट इन इट, दे आर एक्टिंग एज अ मेटल.